खांसी जो रात भर सोने नहीं देती, गला दुखने लगा है और आराम मिल ही नहीं रहा। बच्चे हो या बड़े, खांसी और जमाव हर दिन को मुश्किल बना देते हैं। इसीलिए हम लाए हैं आयुर्वेदिक कफ फ्री कफ सिरप। मुलेठी की गला सूथिंग शक्ति, कुलंजन और कंटकारी से कंजेशन में राहत, पीपली, बनफशा, सोमलता और पुदीना सांस को सामान्य करता है। कफ फ्री का हर बूंद सीने की भारीपन को हल्का करके धीरे धीरे पूरे सीने में राहत पहुंचाता है। कफ फ्री सबके लिए सुरक्षित और पूरी तरह अल्कोहल फ्री, हर उम्र के लिए जेंटल और भरोसेमंद राहत। कफ फ्री हर उम्र के लिए सुरक्षित और असरदार राहत।